गिन करके 5 से 7 चिप्स निकलते हैं एक पैकेट में, लेकिन अगर आप इसे घर में बनाएंगे ना तो एक आलू से 5 मिनट में तकरीबन 20 से 25 चिप्स बन करके रेडी होंगे, और वो भी इतने क्रिस्पी। तो अभी आलू का सीज़न भी है, मतलब नए आलू का सीज़न है, और इतने क्रिस्पी चिप्स ना नए आलू से ही अच्छे बनते हैं। इन्हें ना तो बॉईल करना होता है, ना ही तो धूप में सुखाना होता है। बस आपको छील करके इसे स्लाइस कर लेना है, जैसा मर्जी, प्लेन या फिर डिज़ाइंस वाले। अच्छे से इसे वॉश करके क्लीन कर लें और इसे सूखे कपड़े में फैला करके 3 से 4 मिनट तक के लिए पंखे के नीचे छोड़ दें। ऑयल जब एक बार अच्छा गर्म हो जाए ना, चिप्स इसमें डालें, फ्लेम को मीडियम करें और तब तक के लिए फ्राई करें जब तक कि अच्छी क्रिस्पी ना हो जाए। और बस अपने अकॉर्डिंग सीजनिंग कर लें, जैसा पसंद हो आपको।